Hi and a very good evening to all of you. Welcome back to our session of Daily Current Affairs. I hope you all are doing fine. And also you should ensure that you do have a look at our RBI Grade B Crash Course, which is now available to you all at 40% off. The cost is very, very reasonable, and also you will get everything. All the same facilities are being made available to you and best guidance from our mentors who will be readily available to solve all your doubts and queries. You know, whatever you come across. So if you still want to streamline your preparation, if you want to buck up, or if you think that you need that extra push, you need to add a certain level of perfection to your daily mock practice, do check out our crash course. It'll, you know, enhance your preparation by leaps and bounds for both the phases, especially for phase one. You know, clearing it is very, very important if you want to reach phase two and interview, of course. And also download our channel from Google Play Store. Here you will get all the required study materials, exam related updates, topics, quiz and PDFs, everything that you need in one single app. So it will be really beneficial if you download it from Google Play. So let's just begin with the very first and a very interesting question for the day, which is the total number of assembly seats in Jammu and Kashmir as per the new report of the Delimitation Commission. Delimitation Commission, you should know, it is a statutory body. Constitution mein iske provisions hain under various articles, but essentially it is a statutory body jo parliament enact karta hai through a bill and a law to constitute a Delimitation Commission. And the purpose of constituting a Delimitation Commission, you all should already know, it is very basic knowledge, but इसका पर्पस क्या होता है? स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज एंड पार्लियामेंट्री इलेक्शंस की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबलीज को फॉर्मुलेट करना. बेसिकली इट फॉर्मुलेट्स द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबलीज फॉर द पर्पस ऑफ इलेक्शंस टू द स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज एज वेल एज द पार्लियामेंट. सो व्हाट इज द बेसिस ऑफ यू नो कार्विंग आउट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबलीज इन एवरी स्टेट? इट इज बेस्ड ऑन द पॉपुलेशन सेंसस. Right, so basically after the last Delimitation Commission, the seats in parliament and state legislative assemblies, they were frozen up till 2026. Sari constituent assemblies ki jo seats thi har parliament ki, matlab sorry, har state government ki, that was fixed till 2026. Basic mudda tha with the aim of population control, to incentivize the MPs in the parliament and of course the MLAs in the state legislative assemblies ki wo apne apne constituencies mein population ko control karne ka kaam kare. But why am I telling you this? Why is it important? It is important because abhi bhi sare states ke liye constituent assemblies ki jo seats hain, they are frozen till 2026. Delimitation Commission Jammu and Kashmir state ke liye formulate hua tha in the month of March 2020. Why? Because you all know that through an act, the special status that was being accorded to the state of Jammu and Kashmir, it was abrogated. To iske liye Delimitation Commission ko constitute karna zaruri ho gaya. And Ranjana Prakash, the Honorable Supreme Court Justice, retired Supreme Court Justice Ranjana Prakash Desai ki under ye Delimitation Commission was constituted only for the state of Jammu and Kashmir. Okay, that is why you have this MCQ. That is the importance of this MCQ. It is quite an important news and you should know more about it. फिलहाल जितना एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी था, आई हैव टोल्ड यू ऑलरेडी. द आंसर द क्वेश्चन फर्स्ट सो दैट वी कैन मूव ऑन टू द फर्दर डिटेल्स. व्हाट इज द टोटल नंबर ऑफ असेंबली सीट्स इन जम्मू एंड कश्मीर एज पर द न्यू रिपोर्ट ऑन डिलिमिटेशन कमीशन? टोटल नंबर ऑफ असेंबली सीट्स कितनी है जम्मू एंड कश्मीर में? टोटल नंबर ऑफ असेंबली सीट्स आर 90. पहले कश्मीर और जम्मू की अलग अलग सीट्स थी, दे वर लेस इन नंबर. कश्मीर हैड समथिंग अराउंड 43 एंड जम्मू हैड 37. नाउ दे हैव बीन इंक्रीज्ड बाय 6 इन जम्मू आई गेस एंड 3 मोर सीट्स इन कश्मीर. ये वेरीफाई करना पड़ेगा, बट स्टिल नाउ यू हैव 47 सीट्स इन कश्मीर एंड 43 इन जम्मू एंड टोटल नंबर ऑफ सीट्स हैं 90.
Ranjana Prakash Desai is one of the most important women, most important Supreme Court judge. She has already been judge of, electricity ke liye jo ek appellate tribunal for electricity in 2014, she was also the chairperson of that, and she was also the judge of the Bombay High Court. All these facts are important related to Ms. Ranjana Prakash Desai. She was the judge, actually. She was a judge in Bombay High Court. So these are some related facts. Another important fact here is ki pehli baar is because of the recommendations of the Delimitation Commission, scheduled tribes ke liye reservation suggest kiya hai for in the Constituent Assembly of Jammu and Kashmir. 9 seats for the scheduled tribes for the first time have been suggested or recommended by the Delimitation Commission. But actually not suggested, but ruled. Why? Because Delimitation Commission ke jitne bhi recommendations ya rulings hoti hai, they are a law. They cannot be challenged in any court of law. Wo ekdam परफेक्ट होता है, उसको कोई अथॉरिटी कोर्ट ऑफ लॉ में चैलेंज नहीं कर सकता. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है रिगार्डिंग डीलिमिटेशन कमीशन, राइट. सो कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चेंजेस और क्या क्या हुए हैं, जैसे कुछ कुछ डिस्ट्रिक्ट्स थे, फॉर एग्जांपल अनंतनाग के बारे में यू ऑल शुड नो, अनंतनाग यू ऑल नो, एंड पीर पंजल रीजन, पीर पंजल हिल्स, यू ऑल रीड अबाउट इट इन ज्योग्राफी इफ़ यू हैव एवर हर्ड अबाउट इट. वैसे भी बहुत पॉपुलर है पीर पंजल में. यू हैव पूछ एंड राजौरी डिस्ट्रिक्ट, जो दो बहुत इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट्स हैं, उनको अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट के साथ मर्ज कर दिया गया है. दैट इज़ द डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजौरी एंड पूंछ हैज़ बीन अटैच्ड टू अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट और द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली. इसी तरह श्रीनगर का एक छोटा सा पार्ट, शिया डोमिनेट, अ स्मॉल पार्ट दैट इज शिया डोमिनेटेड इन श्रीनगर हैज़ बीन गिवन टू द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑफ बारामूला. इसी तरह ऐसे छोटे बड़े बहुत इंपॉर्टेंट और सिग्निफिकेंट चेंजेस किए गए हैं. सो ऑल दीज आर some important facts. ये important event था हमारी country का, and that is why you are getting this MCQ. And also Kashmiri pandits के लिए भी reservation है. There is a provision for at least 2 representation union territory of Jammu Kashmir में कि legislative assembly में Kashmiri pandits को presentation दिया जाएगा to the extent of 2 seats. Right, so of course another fact that you all should know, you all already know that other than Puducherry and Delhi, Union Territory of Jammu and Kashmir also have a state legislative assembly. So ये सारे facts हैं. Of course Delimitation Commission के members कौन रहे होंगे, very obvious, common sense, Chief Election Commission and Kashmir Election Commissioner KK Sharma and Sushil Chandra. Moving on to the next question, we have US-based Boeing and Airworks that have partnered for undertaking heavy maintenance checks on 3 Indian Navy P-81 long-range maritime patrol aircrafts at Airworks. Where will the maintenance, repair and overhaul activities be? So, jitne bhi aircrafts hote hain, when they are in operational condition, they continuously, jaise Formula 1 race cars hoti hain, they stop at certain points, they halt at certain points, they are repaired, they are maintained, and then they go on. इसी तरह aircrafts and जितने भी warfares हैं हमारे Indian Army में, हमारे services में, they need continuous maintenance, repair and overhaul. तो Airworks जो है इंडिया का सबसे पुराना but सबसे important Airworks group, सबसे बड़ा MRO company है इंडिया की, जो कि 1951 में establish हुई थी. And heavy maintenance checks on Indian Navy P-81 long range maritime patrol, ये activities कहाँ पर हुई हैं, right? So basically होसूर है तमिलनाडु में, जहाँ पर ये MRO activities will be undertaken, and MRO activities will be undertaken by Indian Navy's P-81 long range maritime patrol aircraft. तो patrol aircraft basically क्या होता है, we'll talk about P-81, but first maritime patrol aircraft basically एक ऐसा aircraft है that will protect all the other warfares and warcrafts of our services, Indian Navy or Air Force,
एंड वट एवर मिसाइल, एनिमी मिसाइल और एनिमी एयरक्राफ्ट दैट इज अप्रोचिंग अस, उसका मेन पर्पज़ होता है इसको न्यूट्रलाइज करने का और टू डिफ्लेक्ट इट. सो दिस इज वट द मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट इज ऑल अबाउट. एंड थ्री इंडियन नेवी P-81 कहाँ से, और P-8I आई गेस इट हैज़ बीन प्रोक्योर्ड फ्रॉम बोइंग, यू नो, अमेरिकन मल्टी नेशनल एयरक्राफ्ट सप्लायर एंड मैन्युफैक्चरर बोइंग ने इंडियन नेवी को P-8I लॉन्ग रेंज एयरक्राफ्ट, यू नो, दे सोल्ड इट टू अस. And India has been the first international customer of this series. It resembles a US-based petrol aircraft, P-3 Poseidon, I guess uska naam hai. Usi ke resemblance, usi se resemble karta hai. And India has procured it from Boeing. The correct word here is procured it from Boeing. And it has been the first international customer in the world to receive this. So, ye bahut bahut important hai. Bahut zyada... इसके जो फ्लीट है, इसका जो मैरीटाइम एयरक्राफ्ट का जो फ्लीट है, इट इज़ लोकेटेड एट टू अदर प्लेसेस आल्सो, INS रजाली एट अराकोनम तमिलनाडु एंड आल्सो वन प्लेस इन गोवा. तो INS इंडियन नेवल शिप रजाली में एंड INS हंसा में भी ये एयरक्राफ्ट्स यू नो इंस्टॉल किए गए हैं. दिस वन इज़ इन तमिलनाडु एंड दिस वन इज़ इन गोवा. So all these facts are there. Boeing, you all know, is a American multinational aircraft rotorcraft manufacturer and supplier. Missile bhi wo manufacture and supply karta hai to various countries of the world. One of the biggest and one of the oldest partners of India. Aur abhi Birds Hub bhi India Boeing ne launch kiya hai in the year 2021 for Atmanirbharta and defense. तो बेसिकली बोइंग ये जो बर्ड्स हब है, इट विल कोलैबोरेट विद लोकल कंपनीज एंड बिजनेसेस टू डेवलप इंडिया इनटू एन एविएशन एंड डिफेंस रिपेयर एंड सस्टेनमेंट हब. तो रिपेयर एंड सस्टेनमेंट हब, इंडिया पहले से ही उसके पास बहुत ज़्यादा कैपेसिटी है, स्पेशली इन द शिपिंग इंडस्ट्री. सब देर इज़ अ प्लेस इन गुजरात दैट हैज़ द हाइएस्ट शिपिंग रिसाइकलिंग कैपेसिटी इन द वर्ल्ड. सो ऑफकोर्स डिफेंस में भी ये चीज़ मूव मर्चेंट शिपिंग से रिलेटेड है, बट दिस इज़ रिलेटेड टू डिफेंस. एंड दिस विल ऑल्सो इम्पार्ट स्किल ट्रेनिंग टू पीपल इन दिस सेक्टर. तो इसके इससे क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ेगा. सो इट इज़ अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव टू, यू नो, टू कैपिटलाइज ऑन इंडियाज ऑलरेडी एग्जिस्टिंग MRO फैसिलिटीज दैट आर देयर. सो उसी से रिलेटेड है ये न्यूज़. होसुर में ये डेवलप किया जाएगा. विद विच कंपनी हैज़ मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स साइंड एन MOU फॉर इंस्टॉलिंग सोलर रूफटॉप पैनल इन द बिल्डिंग्स ऑफ सिक्योरिटी फोर्सेज. सिक्योरिटी फोर्सेज की बिल्डिंग्स में सोलर रूफटॉप पैनल्स कौन सी कंपनी के साथ, यू नो, सेटअप किया जाएगा विद बाय इन कोलैबोरेशन विद द मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स. तो द करेक्ट आंसर हेयर इज Solar Energy Corporation of India Limited. Solar Energy Corporation of India Limited has come together to sign an MOU with Ministry of Home Affairs. जितने भी डिफेंस यूनिट्स हैं या फिर सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट्स हैं, उसमें उनका टारगेट आप ज़रूर याद रख लीजिए फॉर द एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू, जस्ट इन केस अगर एग्जाम में आ जाता है. अप्रॉक्सीमेटली 72 मेगावाट. इफ़ यू रिमेंबर दिस, यू विल बी एबल टू गेस दिस, बट अदरवाइज 71.68 मेगावाट का सोलर पावर जनरेट करेगा. वेरियस यूनिट्स लाइक रूफ टॉप सोलर प्लांट्स एंड ऑल दोज थिंग्स. सो ये नोडल एजेंसी है सेकी, सोलर एनर्जी कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, मिनिस्ट्री ऑफ न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी के एक नोडल एजेंसी है. लाइक ऑल अदर, जैसे नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ विंड एनर्जी ऑफ इंडिया हो गया, इसी तरह ये भी है. और जितने भी रिन्यूएबल एनर्जी के इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स हैं, इवन टू सम एक्सटेंट हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स ऑल्सो, इसको इम्प्लीमेंट करने का जो, you know, the implementing agency, most of the renewable energy projects ki, it is SECI. So it is a very very important PSU. It has ventured into many government PSUs, government offices mein jitne bhi solar power panels, they are all due to this organization. Ye चलो ठीक है, इतना हो गया इसके लिए. इससे ज़्यादा इसमें और डिटेल है नहीं बताने को और ना ही जानने की ज़रूरत है. फॉर द एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू दिस वॉज रेलिवेंट इनफ.
With which organization has Railway Protection Force partnered with curbing human traffic? Human traffic हमारी country में बहुत important issue है. Many civil services organizations and NGOs have been working to curb human trafficking in our country. So, especially why has Railway Protection Force signed an MOU? Because railways, अगर security में ज़रा सा भी lapse आ जाते तो railways have ample of scope for a lot of criminal activities as well, especially human trafficking, especially in the context of human trafficking. So it has signed an MOU with Bachpan Bachao Andolan. Bachpan Bachao Andolan और Association for Voluntary Action, which is also known as Bachpan Bachao Andolan, जो कि RPF और इन दोनों के बीच में MOU है to curb human trafficking. Bachpan Bachao Andolan, since its inception, it has managed to save at least 1 lakh children, you know, from becoming victims to the menace of human targeting, right? और ये RPF का मोटो है यशो लंबस लभस्व, दैट इज टू अटेन ऑनर, राइट. RPF 1957 में कॉन्स्टिट्यूट हुआ था एज द रेलवेज एक्ट 1989, और ये मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज के अंडर आता है ऑब्वियसली. एंड ऑफकोर्स यू ऑल मस्ट बी नोइंग 2014 के नोबेल पीस प्राइस विनर कैलाश सत्यार्थी इज द मैन बिहाइंड बचपन बचाओ आंदोलन. कैलाश सत्यार्थी के बारे में आप सबको ऑलरेडी बहुत कुछ पता होगा, सो लेट्स नॉट गो इनटू द डिटेल्स. जस्ट दैट बिकॉज ऑफ हिज इनिशिएटिव्स ही वाज अवार्डेड अ नोबेल पीस प्राइज इन द ईयर 2014. ही इज अ स्टालवर्ट, ही इज द फेस ऑफ चाइल्ड राइट्स नॉट इन इवन इन अ कंट्री बट इन द एंटायर वर्ल्ड, सो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. Moving on to the next question, we have recently NextCharge has established India's largest fully automated manufacturing plants for lithium ion battery packs and modules. Where is this plant established? तो लीडियम आयन लाई आयन या फिर लीडियम आयन बैटरी पैक्स बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है व्हेन इट कम्स टू इलेक्ट्रिफिकेशन. हमारे मोबाइल दीज लीडियम आयन बैटरीज आर रिचार्जेबल बैटरीज, और हमारे सेल फोन्स लैपटॉप्स यू नो टैबलेट्स एंड स्पेशली इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स में जो ये रिचार्जेबल बैटरीज यूज होती है दे आर लीडियम आयन बैटरीज ओनली. And currently, India is heavily import dependent on lithium. Lithium mein heavily import dependent kyun hai India? Because it is a rare earth metal and we lag behind. Natural resources mein thoda deficit hai when it comes to rare earth metals. Sabse zyada China se hum log import karte hain. MOUs have also been signed with Argentina, Chile, you know, for procurement of lithium. अदर देन अर्जेंटीना लैटिन अमेरिका में लीडियम ट्राइंगल है दैट इंक्लूड्स अर्जेंटीना चिले एंड बोलिविया. अर्जेंटीना चिली एंड बोलिविया दे फॉर्म अप द लीडियम ट्राइंगल. वाई? बिकॉज दिस कंट्री एटलीस्ट हैज वन ऑफ द लार्जेस्ट रिजर्व्स फॉर लीडियम इन द वर्ल्ड. तो लीडियम क्योंकि इंडिया बहुत ज़्यादा इंपोर्ट करता है तो यू नो इंडिजिनस मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी में काफ़ी ज़्यादा लैग है. तो इन सब फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए ये जो MOU है इट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. नेक्स्ट चार्ज एंड एन इम्पॉर्टेंट अनदर इम्पॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन वील सी इन द स्लाइड हैव साइंड एन MOU वेयर दिस प्लांट इस्टेब्लिश. दिस प्लांट इज इस्टेब्लिश्ड इन प्रंतीज सबरकांथा डिस्ट्रिक्ट में, छोटी सी म्यूनिसिपैलिटी है प्रंतीज इन द स्टेट ऑफ गुजरात. यहीं पे ये प्लांट इस्टेब्लिश होगा. ये लार्जेस्ट फुल्ली ऑटोमेटेड मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है जो कि लिथियम आयन बैटरी पैक्स एंड मॉड्यूल्स को यू नो मैन्युफैक्चर करेगा. बट क्योंकि हमारे पास नेचुरल रिजर्व्स या रिसोर्सेज नहीं है लिथियम के, हाउ विल इंडिया बेनिफिट? इंडिया के पास क्रूड रिजर्व्स भी नहीं है. इंडिया इम्पोर्ट्स क्रूड ऑयल बट इट हैज़ द लार्जेस्ट ऑयलिंग यू नो रिफाइनिंग कैपेसिटी व्हेन इट कम्स टू पेट्रोलियम एंड पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स. इसी तरह इंडिया कैन रिमेन इम्पोर्ट डिपेंडेंट ऑन लिथियम ऑफकोर्स, बट थ्रू दिस यू नो इनिशिएटिव इंडिया कैन बिकम वन ऑफ द लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरिंग हब ऑफ लिथियम आयन बैटरीज. एंड इट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड वेरी मच इन डिमांड बिकॉज इट इज़ अ रिचार्जेबल बैटरी. सारे इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स में ये यूज़ होता है.
Of course, there is competition. It has competitors like Graphene, which is a new entrant, comparatively a new entrant. तो इंडिया शुड एक्सप्लॉइट दिस एडवांटेज फॉर सम टाइम. और ये MOU किसके बीच में साइन हुआ है? इट इज़ साइन बिटवीन एक्साइड इंडस्ट्रीज लिमिटेड विच इज़ बेस्ड इन कोलकाता एंड लिक्लांशे एसे विच इज़ बेस्ड इन स्विट्जरलैंड. तो ये कैसे बिल्ड हुआ है? इट हैज़ बीन बिल्ड विद एन इन्वेस्टमेंट ऑफ रुपीज़ 250 करोड़ का इन्वेस्टमेंट है दिस MOU और जॉइंट वेंचर. और ये 1.5 GWH की कैपेसिटी तक लिथियम आयन बैटरीज 1.5 GWH की कैपेसिटी है इस मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के पास टू स्टार्ट मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस ऑफ Li आयन बैटरीज. सो दिस इज काइंड ऑफ इम्पॉर्टेंट. Moving on to the next question, we have which bank has launched digital broking solutions for e-broking in partnership with Fistim FinTech company. कौन से बैंक ने ई ब्रोकिंग लॉन्च किया है इन पार्टनरशिप विद Fistim? द करेक्ट आंसर हियर इज इंडियन बैंक. इंडिया का सबसे बड़ा और इम्पॉर्टेंट नेशनलाइज्ड बैंक है जो कि 1907 में स्टार्ट हुआ था. इट कमेंस्ड इन द ईयर 1907 विद द चेयरमैन एंड MD एज मिस्टर शांतिलाल जैन. And as on March 2022, it recorded a business of $130 million. So India Bank ne e-broking solution, ek digital broking solution hai with Fistim FinTech company ke saath ye launch kiya hai. So e-broking basically kya hota hai? Like me and you, if you want to open a DMAT account, with your bank, you will just have to log in with the बैंकिंग ऐप. इंडियन बैंक का जो बैंकिंग ऐप है इंड ओएसिस इज द बैंकिंग ऐप. पेपर फ्री, फ्रिल्स फ्री ओपनिंग अप ऑफ डीमैट अकाउंट्स यू ऑल नो डीमटीरियलाइज ट्रेडिंग, जिसमें फिजिकल रिकॉर्ड, फिजिकल सर्टिफिकेट नहीं होता है आपके शेयर्स का, बट एनेबल्स यू टू ट्रेड इन द शेयर मार्केट, इन द फाइनेंशियल कैपिटल मार्केट इन अ मच फास्टर वे. तो सारे बैंक्स का अपना अपना डीमैट अकाउंट होता है. दिस इज़ वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फ्रिल्स फ्री डीमैट अकाउंट विच एनेबल्स डिजिटली द पीपल टू डिजिटली ओपन अप देयर डीमैट अकाउंट. तो फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए ये बहुत इम्पॉर्टेंट है. डिजिटाइजेशन मिशन कम्प्लीटली डिजिटल मिशन ऑफ द बैंक. इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टूवर्ड्स दिस मिशन. Who has been appointed as the new chairman and managing director of HPCL, Hindustan Petroleum Company Corporation Limited, जो कि subsidiary है ONGC का, one of the very very important public sector enterprise, comes under ONGC and इसके अभी CMD अभी appoint हुए हैं. The name of the newly appointed CMD is Mr. Pushp Kumar Joshi. Okay, moving on to the next question, we have खेलो इंडिया यूथ गेम्स से रिलेटेड है, जय एंड विजय के बारे में, जो कि दो ऑफिशियल मैस्कॉट्स हैं टू बी हेल्ड इन पंचकुला हरियाणा. हरियाणा के भी ऑफिशियल मैस्कॉट का नाम क्या है? डू राइट इट डाउन इन द कमेंट्स बिलो एंड लेट मी नो. जय एंड विजय. जय इज़ अ ब्लैक बक, विजय इज़ अ टाइगर. विच एनिमल इज जय मैस्कॉट? जय मैस्कॉट ब्लैक बक, राइट? सो विजय इज द टाइगर. फोर्थ खेलो इंडिया यूथ गेम्स. खेलो इंडिया यूथ गेम्स कब कमीशन हुआ था? इन द ईयर 2017 टू प्रमोट इंडिजिनस गेम्स. इसमें जितने भी टैलेंटेड प्लेयर्स हैं उनको स्कॉलरशिप भी दी जाती है वर्थ ₹5 लाख एंड दे आर गिवन ट्रेनिंग फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर अ पीरियड ऑफ 7 to 8 years सो दैट दे कैन पार्टिसिपेट इन इम्पॉर्टेंट इवेंट्स, नेशनल गेम्स, ओलंपिक्स एंड ऑल दोज थिंग्स. एंड इंडिजिनस गेम्स हो गए जैसे मलखम्बा हो गया, गटका हो गया, योगासन हो गया, उन सबको भी प्रमोट करने का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और अच्छा इनिशिएटिव है. हरियाणा का जो मैस्कॉट है फॉर खेलो इंडिया यूथ गेम इट इज़ धाकड़. दिस यू कैन सी दिस द ब्रॉडली द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ खेलो इंडिया. ये मिनिस्ट्री ऑफ यूथ एंड स्पोर्ट्स, मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स के अंडर आता है ऑब्वियसली. थांगटा, कालारिया पट्टू, गटका, मलखम्बा, ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट स्पोर्ट्स हैं जो इसमें इंक्लूडेड हैं. एंड इट इज़ बिसाइड्स लोगो, इट इज़ एंथम जर्सी वॉज ऑल्सो लॉन्च. इट इज़ लाइक साइड नोट बट क्वाइट इम्पॉर्टेंट. तो ये एक इम्पॉर्टेंट पार्ट स्कीम का आप ये जान लीजिए कि 5 लाख पर एनम, लाइक फॉर 8 ईयर्स
For 8 years, talented sports players are given a scholarship, a sports scholarship of ₹5 lakh per annum. That is each year for a period of 8 years for training, education, further development. ऐसा इनको इसके अंदर ये एक इम्पॉर्टेंट प्रोविजन है खेलो इंडिया स्कीम या फिर खेलो इंडिया प्रोग्राम के अंडर. ये 12 verticals हैं. डू हैव अ लुक एट देम, डू हैव अ लुक एट देम. एंड आपको ये पीपीटी भी मिल जाएगा, इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल में. सो डू ज्वाइन आर टेलीग्राम चैनल, द लिंक ऑफ विच इज़ गिवन इन द डिस्क्रिप्शन बिलो. यू विल गेट द पीडीएफ ऑफ दिस करंट अफेयर्स वेर यू कैन चेक आउट दीज माइंड मैप्स. यू कैन गेट एक्सेस टू इम्पॉर्टेंट कंटेंट. मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन वी हैव, वॉट इज द प्रेजेंट स्ट्रेंथ ऑफ सुप्रीम कोर्ट बेंच एज ऑन May 9, 2022. तो May 9, 2022 को सुप्रीम कोर्ट बेंच की जो प्रेजेंट स्ट्रेंथ है दैट इज़ 34. स्टार्ट कैसे हुआ था? सबसे पहले राइट आफ्टर इंडिपेंडेंस सुप्रीम कोर्ट बेंच का साइज था 8. हु इज़ एम्पावर्ड टू इंक्रीज द सुप्रीम कोर्ट बेंच? ऑफ कोर्स द पार्लियामेंट इज एम्पावर्ड, नॉट द सुप्रीम कोर्ट. द पार्लियामेंट पासिस अ बिल एंड अ रेगुलेशन थ्रू विच इट एनेबल्स द नंबर ऑफ जजेस सिटिंग एट द सुप्रीम कोर्ट बेंच टू इंक्रीज. तो जस्टिस सुधांशु धलिया एंड जमशेद बोरजोर पार्डेवाला हैव टेकन ओथ एज जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट टू द कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस एंड नाउ देर आर 34 फुल वैकेंस फुल्ली यू नो देर वॉज ऑलरेडी 2019 में 34 बेंचेस वर देर बट द जजेस वर नॉट ऑक्यूपाइंग ईच ऑफ दीज बेंच राइट. देर वॉज वैकेंसी, नाउ इट हैज़ बीन फुल्ली फिल्ड अप. सो दैट इज़ द सिग्निफिकेंस ऑफ दिस. और सुप्रीम कोर्ट की बेंचेस का साइज इम्पॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि आर कोर्ट्स आर ऑलरेडी बर्डन विद एन इंक्रीजिंग नंबर ऑफ केसेस. सो इट इज़ नॉट फीजिबल टू लीव सीट्स एंड सिचुएशंस वैकेंट. दैट इज़ वाई इट इज़ इम्पॉर्टेंट. एंड ऑल्सो जस्ट ऑन अ साइड नोट, सुप्रीम कोर्ट दो इम्पॉर्टेंट बेंचेस, सुप्रीम कोर्ट जजेस की दो इम्पॉर्टेंट बेंचेस होती है. वन इज़ कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच एंड वन इज़ लीगल एडवाइजरी बेंच. कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जितने भी कॉन्स्टिट्यूशनल इंटरप्रिटेशन से रिलेटेड जितने भी केसेस होते हैं या फिर दो बेंचेस के बीच में अगर डिसएग्रीमेंट होता है तो उससे रिलेटेड जो केसेस होते हैं उसको रिजॉल्व करने के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच एंड अदर रेस्ट ऑफ द अदर केसेस डीलिंग विद कॉमन लॉ लीगल बेंच उससे डील करता है. सो दिस इज़ इम्पॉर्टेंट एंड इंक्रीजिंग द नंबर ऑफ जजेस ऑन द सुप्रीम कोर्ट बेंच विल हेल्प faster delivery of cases, faster resolution of cases that are pending in our courts. Moving on to the very last question of the day, we have World Athletics Day. World Athletics Day कब observe होता है? हर साल May 7 को World Athletics Day observe किया जाता है. It is a part of the project Athletics for a Greater World, right? So ये formally इसको वर्ल्ड एथलेटिक्स एक ऑर्गेनाइजेशन है, इसको वर्ल्ड एथलेटिक्स इसको कंडक्ट करवाता है एंड इट वॉज फॉर्मली नोन एज इंटरनेशनल एमेच्योर एथलेटिक्स फेडरेशन. सो दीज आर ऑल ये आज के इम्पॉर्टेंट कुछ इम्पॉर्टेंट करेंट अफेयर्स थे एंड आई होप इट वॉज यूजफुल एंड इंसाइटफुल फॉर यू ऑल टू लर्न फ्रॉम दीज करेंट अफेयर्स टू गेन नॉलेज. And if you still have any doubts, you do post it down in the comments below. और हमारे discussion forum पर भी आप अपनी genuine doubts and queries post कर सकते हैं. Our mentors, I can get there directly in touch with you. Other mentors will also get directly in touch with you and resolve all your queries related to exam, related to any subject. Right? So thank you so much for watching. See you in the next class and take care and bye-bye.